العالمین سے اور قریب آپ کی سماعتوں کے حوالے سلسلے عالیہ طبقاتیہ کیفوریہ منائیہ کے ایسے بے باک نقیب و ترجمان سلسلے مداریہ کے واحد محقق موقع اصل عالم نبیل فاضل جلیل موقع اصل حضرت علامہ مولانا مفتی محمد قیس الرضا شاہ حنفی مداری حفظہ اللہ وعافاک علی المصائب والآلام کو آپ کے روبرو کرنے جا رہا ہوں جنہوں نے بلا مبالغہ سلسلے عالیہ مداریہ کی 20 سالہ ایسی سرکاری خدمات انجام دی ہیں جو آب زر مجھے شخصیت کے تعارف کے طور پر آپ سے روبرو ہوں. وہ عظیم شخصیت سلسلے عالیہ مداریہ کے بے باک حکیم بے باک مقبلی بے باک ترجمان جنہوں نے بامبے کی سرزمین پر رہ کر اپنی تحریرات سے اپنی تحقیقات سے اپنی خدماتی سلسلہ سے علماء بامبے کو سر کیا تھا اور رضا خانی علماء کے بڑے بڑے چوٹی کے مفتیوں کے دانت چھٹے کیے تھے. آج ہندوستان میں پورے بھارت میں جہاں کہیں سلسلے مداریہ پر کوئی اٹیک ہوتا ہے, سلسلے مداریہ پر کوئی غلط رائے زنی ہوتی ہے, سلسلے مداریہ پر کوئی مفتی غلط بات بیان کرتا ہے, ہمارا پورا سلسلے مداریہ کی نقابت کے لیے, ترجمانی کے لیے, مناظرے کے لیے جس شخصیت کو پہلے اپنے سامنے لاتا ہے, جس شخصیت کا نام منتخب کیا جاتا ہے وہ علامہ قیس الرضا مداری صاحب ہے. یہ بہت بڑے سلسلے مداریہ کے ہمدرد ہیں. ان کی کتاب بنام سلسلے مداریہ جو پورے سلسلے مداریہ میں سب سے زیادہ بکنے والی کتاب ہے 600 صفحات پر, آپ کا وہ عظیم شاہکار ہے جس میں کئی سال کی مدت آپ نے تحقیق پیش کی. آج آپ کی سماعتوں کے حوالے سلسلے مداریہ کے اسی محقق کو, اسی عالم کو, اسی نقیب کو پیش کرنے جا رہا ہوں. مجھے یقین ہے آپ اپنی محبتوں سے اپنی دل کی دھڑکنوں کے ساتھ اس مبلغ مداریت کا استقبال کریں گے اور اپنی محبتوں سے نوازیں گے. آپ کے روبرو حضرت علامہ مفتی قیس الرضا شاہ حنفی مداری سلسلے مداریہ پر حضور قطب مدار کی تعلیمات پر تصرف پر سلوک کی راہ پر بے حکم خطاب فرمائیں گے اور آپ سب انشاءاللہ سرشار ہوں گے, خطاب کے لیے تیار ہو جائیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. درود پاک پڑھنے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی 2 گھنٹہ پہلے تک میرے ارادے میں یہ بات نہیں آئی تھی اور نہ تو شہزادے کے ذہن میں بات آئی تھی کہ اس کتاب کے حوالے سے میں خطاب کروائے. میرا بھی کوئی ارادہ نہیں تھا لیکن ابھی کل 2 گھنٹے میں یہ بات ذہن میں آئی ہے کہ یہ کتاب جو اردو پڑھا ہو وہ بھی نہیں اور جو نہ پڑھا ہو وہ بھی, اور کم از کم اپنے محلے کے امام کو یہاں سے جانے کے بعد تحفے میں اس کتاب کو پیش کی. تقریباً 180 کتابوں کے حوالے اس میں موجود ہیں جو سلسلے مداریہ کے اجرائے فیضان
और सिलसिले मदारिया के अजमतों की गवाही दे रहे हैं। एक किताब आप जरूर लेकर के जाए, इसका आपके साथ होना, आपके घर होना बहुत जरूरी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, सलीका देता है हमें अपनी बारगाह में इंतजार करने का, रख नहीं सकते। तो हम कहते हैं अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। आज मसला ये है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के एक मौके पर हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद की रिवायत है, बाज़ाब्ता खत्ता लना रसूलुल्लाह खत्तन, अल्लाह के रसूल ने एक लकीर खींची, थुम्मा खत्ता खत्तन, उसके बाद कई लकीर खींची, कई लकीर खींचने के बाद फरमाया हाज़ा सिरातुल मुस्तकीम, ये सिलसिला रास्ता, बाकी सब गलत रास्ता। एक मुसलमान को हमेशा सिराते मुस्तकीम कायम रहने के लिए अल्लाह से इल्तिजा करना चाहिए, और रोजाना अपनी मुनाजात में, अपनी दुआ में सिराते मुस्तकीम पर चलने के लिए, उस पर दांव पर रहने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते रहना चाहिए। यह हमारा रोज का था। आप जहां पे तशरीफ लाए हैं उन्हें बहुत कुछ कहा जा सकता है, जिनका नाम से गिरदगी दिन को भी बता, वो गौस भी है, कुतुब भी है, फर्द भी है, महबूबियत भी है, जमी रिजालुल्लाह मैंने सरदार में लिखा है, अगवा अख्तार अवतार अब्दाल जमी रिजालुल्लाह, ये लफ्ज है, कोई गारंटी से बोल रहा हूं, जमी के माने तमाम, जमी के माने मौला अब्दुल कयूम मेरा सिता पूरी जमात के बड़े बावर आदमी जी है, तशरीफ फरमा है, जमी के माने तमाम, जब जमा को जमी बना दो तो सब हो जाते हैं, अगवास अख्ताब अवतार अब्दाल जमी रजाला ताबाए फरमान कुतबे मदार भी बादशाह रूहे जमीन पर जितने औलिया अल्लाह है ये सब कुतबुल मदार के ताबाए फरमान होते ये सब कुतबुल मदार की मुमलकत में बसते हैं, ये सब कुतबुल मदार के जेरे दस्त होते हैं, जब तमाम होते हैं तो कोई बचा, जमीन ए जानिल्ला ताबे फरमान कुतबे मदार की बादशाह, कुतबे मदार के जेरे फरमान होते हैं कोई बचता नहीं। अच्छा ये तो इख्तियार तसरुफात की बात हो गई, उसे करीब हुई आप जुड़िए, ये तो इख्तियार की बात हो गई, मकामे मिलाए कितना ऊंचा है कि जीना लगा के भी अगर चढ़ो, मकामे मिलाए कितना बुलंद है, जीने पर जीना, जीने पर जीना लगा के भी चढ़ो तो मकामे मदार तक रिसाई हो रही है। अरे भाई क्या आलिमे दीन क्या, मुफ्ती वक्त क्या, मुजद्दिद क्या, मुहद्दिस क्या, मुज्तहिद क्या, फकीह क्या, हाफिज क्या, कारी क्या, साहबे फन क्या, साहबे फिकर क्या, अरे मकामे महबूबे यज़दानियत पर फाइज रहने वाला, सल्तनत दुनिया को ठोकर मारने वाला, तारिक सल्तनत मखदूमे मखदूमे अशरफ, जहांगीर सल्तनत बोल पड़े कि मकामे मदार को जानने के लिए बड़े बड़े अख्तार बड़े बड़े औलिया देखते रह गए, लेकिन मकामे मदार को जान नहीं सके पहचान।
आज सुनो मेरी बात, आज खुल के बात करूंगा आपसे। जानते हैं आप, ये तो मकाम की बात थी। या अल्लाह, ये बदीउद्दीन मदार को कितना बड़ा मकाम मिल गया। अबे प्रोटेक्ट दे, सैंपल दे, मोहर दे। बदीउद्दीन जिस कारखाने से आया है वो कारखाना कौन है? वो मुस्तफा का कारखाना है, वो मुस्तफा का कारखाना है, वो अली का कारखाना है। शान हो गए लोग, जवाब कैसे दे, अपने दिल को शांति कहां से लाए? आज बोलने वाले और रिकॉर्ड कीजिए और पहुंचाइए, ये पैगाम पहुंचाइए। हम दिमाग जब नहीं खोलते हैं तो लोग समझते हैं सो गए। अरे हम सोए नहीं है, हमारा सांस भरा है। तू जहां जहां, मैं वहां वहां, तेरी हर नजर पर मेरी नजर, आज ये वक्त आया है। अभी हमारे सामने खानकाह मदारिया के औलिया ये वारिस फैजान मदारुल आलमीन, ये हमारे मखदूम जादे, ये हमारे मुर्शिद जादे अल्लामा सैयद जफर मुजीब साहब तुल्ला के सामने अभी आज ही की बात है, डाक से एक किताब आई है, उसका बंडल मैंने खोला अपने पास। हजरत रेगानुद्दीन साहब खोलिए, मैंने खोला। जब मैंने उसका बंडल खोला, कहा पढ़िए आप, हजरत ने मेरे हवाले कर दिया। ये देखिए, मदार ने अपने लखते जिगर को वो किताब दिलवाई और मदार के लखते जिगर ने मुझे दे दिया। जब मैंने उस किताब को खोला तो उसके सफर नंबर 80 पर इंतहाई एनाद से भरपूर, कीना से भरपूर एक इबारत मेरे सामने से गुजरी। वो इबारत क्या थी कि फला फला लोग मदारुल आलमीन के रोजे पर निकल जाते हैं, फला फला मकाम के लोग मदारुल आलमीन के रोजे पर निकल जाते हैं। तवज्जो से सुनिएगा, सिलसिला मुनक़ता है और लोग उनसे रोज़े मदार पर नहीं जाते। अब सवाल ये पैदा होता है, कुतुबुल मदार के ज़ेरे फरमान जब सारे औलिया है, तवज्जो, जब मदार के ज़ेरे फरमान सारे औलिया है तो चाहे देवा की धरती हो, चाहे गंज मुरादाबाद हो, चाहे कूड़ा जहानाबाद हो, चाहे कंडवा हो, चाहे मानेहरा हो, चाहे सफीपुर हो, चाहे शामिला का दरबार हो, दरबार चाहे जहां का हो, लेकिन खैरा और फैजान अगर बट रहा है तो मेरे मदार का। तो मदार ये प्रोटेक्ट मदीने का, लोग मकामे विलायत से परेशान। आज मैं नफ्सियाती बात करूंगा आपसे, मकाम इतना बड़ा। अच्छा, मकाम बैठ जाइए, मकाम इतना बड़ा और काम इतना बड़ा, एक है मकाम और एक है काम। मकाम इतना बड़ा टोपी गिर जाए, और काम इतना बड़ा, न भारत छोड़ा, न श्रीलंका छोड़ा, न मलेशिया छोड़ा, न अफ्रीका छोड़ा, न अमेरिका छोड़ा, न नेपाल छोड़ा, न चीन छोड़ा, शर्क से लेके गर्भ तक, शमाल से लेके जुनूब तक, मेरे मदार का कदम जहां जहां गया पूरे मुस्तफा की धरती चली। तो अब ये काम हो गया साहब, ये काम हो गया, दो बात हो गई ना, मकाम हो गया इतना बड़ा कि कोई पहुंच नहीं सकता, और काम ये हो गया, जमीन का कोई गोशा नहीं बचा, जमीन का कोई हिस्सा नहीं बचा। आप तीसरी बात कह दो बहुत जल्दी से, तीसरी बात, मकाम काम। अब अहवाल देख लो, अहवाल देख लो, अनगिनत औलिया है, सात नकाबों वाला कोई वली है क्या? ईमानदारी से बोलना, बेखौफ होके बोलना, गलत बोलू तो खड़े होके इतराज कर दो,
इंशाल्लाह मैं एक्शन करूंगा। सात नकाबों वाला कोई वली है क्या? नहीं है। 556 साल रोजे वाला कोई वली है क्या? नहीं है। 40-40 साल तक सांस रोकने वाला कोई वली है क्या? नहीं है। अब आप और कीजिए, इतना लंबा रोजा, इतना हुस्न जमाल, इतना बड़ा हर से दम, न मकाम में बराबर, समझो, न मकाम में बराबर, न काम में बराबर, न अहवाल में बराबर। अरे तुम एक करामत बयान करो, 100 करामत बयान करो, 1000 करामत बयान करो, मदार ने 556 बरस तक जितनी सांस ली, हर सांस करामत, हर दम करामत। इसीलिए तुम आज तक दम मदार, बेड़ा पार, दम मदार, इसीलिए तो मदार का दम लिया जाता है, इसीलिए तो मदार का दम भरा जाता है। उस समय बेमिसाल हो गए ना बता। अब परेशानी की तो ऐसा कि ये प्रोजेक्ट जैसा, इसकी कोई मिसाल नहीं है, इसकी कोई नजीर नहीं है, ये तो बेमिसाल है, हर एतबार से बेमिसाल है। करोगे क्या? अब कुछ लाओ, अब कुछ करो, नहीं तो सब खत्म हो जाओगे। ये दिमाग होता ना इंसान का चलता, तो अब रकीक हमले, बारीक हमले, इल्जाम तराशी, फर्जी कहानियां, झूठी कहानियां, याद रखना, मदार जब तक मकामे समदीयन पर है तब तक तुम्हारी खैर है, और जब मदार उसूल हासिल करके मकामे शादियत पर आएगा तो कहीं अरब का कलम चलेगा, कहीं कैसर मलाली की जुबान चलेगी, कहीं हमारी किताबें, और ऐसे नंगे हो जाओगे, ऐसे नंगे हो जाओगे, सारे जमाने के कपड़े तुम्हारा तन ढकने के लिए बेकार और कम पड़ जाएंगे। आप अभी भी होश नहीं आ रहा है मौलवियों को, हमने ये 450 सफ़े की किताब आपके सामने रखी, तकरीबन 200 किताबों का हवाला है, और इस वक्त हिंदुस्तान के सबसे बड़े आलिम, सबसे बड़े आलिम गाजी मिल्लत हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद हाशमी साहबुल्लाह अशरफी जिलानी मदरसा के नूर नूरानी सज्जाद रशीद आस्थाना मुहदीस आजम अली ने झूठा के लिए हुजूर गाजी मिल्लत ने इस किताब पर मुनसिफाना तबसरा लिखा। किताब के अंदर बाजाबता सफा नंबर 38 पर, सफा नंबर 33 पर ये हुजूर हाशमिया के कलम का लिखा हुआ तबसरा है। सबसे सत्तावर आलिम है, और उन्होंने सिलसिले मदारिया के लिए, ये पहली तारीख है कि सिलसिले मदारिया के किसी आलिम की किताब पर गाजी मिल्लत ने तबसरा किया, ये पहली तारीख है। तो ये मदार का गुलाम है, मदार ने अपने गुलाम को ये मकाम दिया, इसमें ना तो रश्क की कोई बात है, ना तो किताब की बात है। तो आज इतना सिर्फ काम हो रहा है, इतनी तरीके काट आ रही है, मगर आज भी कुछ काट की उल्लू ऐसे हैं जिन्हें खाली ये नजर आता है। हमारे अब्बा ने कहा था सरसों लादना, तो हम मक्का कैसे ला गया? वो तो सरसों लाल था, सरसों बता के गए थे, अभी बाजार में तेरा सरसों अच्छा नहीं है, बाजार से वापस आ जाएगा। सिलसिले मदारिया सो ये वाकया झूठा है, ये वाकया गलत है, बोहताने अजीम है। जब जब बयान करोगे, जब जब लिखोगे, बेआबरू हो जाओगे, रुसवा हो जाओगे, जलील हो जाओगे। आप समझते हैं सिलसिले मदारिया को संभालेंगे? तुम्हारे प्रेस, तुम्हारे कलम, तुम्हारी रोशनाइयां सिलसिले मदार को बंद नहीं कर पाएंगी। क्यों? क्योंकि मेरा मदार बाख्तियार है, मदार पावर वाला है, मदार में ताकत है। अबे जब वो मदार है तब उसी पर तो तेरा भी दामो मदार। तो
अब आपको अलर्ट होना, ये किताब पहुंचाइए मौलवियों तक, ये मौलवियों के मुंह का वो जाबा होता है ना, ये जाबा है, इसको ले जाओ दो उनको पहुंचाओ, हर हर मौलवी तक ये किताब जाए। बताइए मुझे बड़ा अफसोस हुआ, अभी अभी किताब छपी है और उन लोगों के पत्थरों ने जो वही बात लिखी, माशाल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। सोचना चाहिए हजारों औलिया अल्लाह, कितने हजारों औलिया अल्लाह, बल्कि तालीम उलमा शहजादे गाजी मिल्लत हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद नूरानी मियां, बहुत बड़ा नाम है, बड़ा बड़ा अजीम कारनामा आपका, गाजी मिल्लत के लख्ते जिगर है हजूर नूरानी मियां किला। नूरानी मियां की एक तकरीर में मैंने सुना, फरमाते हैं तो नूरानी मियां का जुमला फरमाते हैं, वो सिलसिला सिलसिला ना बना जिस सिलसिले ने सिलसिले मदारिया का फरमान न लिया। ये यहाँ पर हमारे मीडिया के लोग बैठे हैं वो खबर कर रहे हैं, मैं ये बात मदारुल आलमीन के इस मखसूस मकाम से इस बात पर मैं ऐलान करता हूँ, ताजुल वर्मा के लिए और गाजी मिल्लत के लिए, गाजी मिल्लत ताजुल वर्मा आप सिलसिले मदारिया के लोगों के दिलों में धड़कन है, नकाबत करके जाइए। कल एक जमाना था जब हमारे और आपके मखदूम ने सिलसिले मदारिया की वकालत भी किया था, वजाहत भी किया था, सिलसिले मदारिया की हिमायत भी किया था, हमारी खानका इन दोनों को अपने दिलों में रखते थे। तो नूरानी मियां का यह जुमला कितना प्यारा है कि वो सिलसिला सिलसिला न हुआ जिस सिलसिले में सिलसिले मदारिया का पैसा मिल गया। तो अब यह हमारा सिलसिला एक मैं बता के अपनी बात को खत्म करूंगा, हमारे अल्लामा इलम मुस्ताही साहब से भी फरमा है, आपका अभी नाम सुनना है, मैं बहुत पसंद करता हूँ, बड़ी मोहब्बत से आपको सुनता और बड़ी मोहब्बत करता हूँ। जब आप मेरे दिल के बहुत करीब आदमी दिन बड़े मुखलिस आदमी हैं, जब मैं बरेली में हुआ करते थे मेरा गुजर होता था तो मैं जरूर रुक के मुलाकात करके जाता था, क्योंकि हमारे मदारे पाक का एक फरमान है, मियां इत्तेबाए रसूल, रसूल पाक की इत्तेबा जहां नजर आए वहां से जुड़ जाए, उसके करीब हो जाए, तो यही तो अपना प्यार है। मैं इस इन बातों पर अपनी बात को खत्म करता हूं, आप उसमें आए, अब आप यहां से जाए, अब यहां से जाके खामोश नहीं बैठिएगा, थोड़ा दिमाग को बढ़ाओ, थोड़ा सा सेहत को बढ़ाओ, अभी तो न जाने कैसे कैसे हालात आएंगे, कैसी कैसी सावधानियां बरती जाएंगी, जिस हाल में हो उसी हाल में अपने सिलसिले की शान करते रहो, सिलसिले की इशात रुकने न पाए, सिलसिले की इशात रुकने न पाए, जलसे करो, कॉन्फ्रेंस करो, जश्न करो, साहब सज्जादा को बुलाओ, अपने पीर मुर्शिद को बुलाओ, सिलसिले के वलमा को बुलाओ, ताकि सिलसिले का काम आगे, हमारी दुआ की अल्लाह तबारक ताला आप सबको फैजाने मदारुल आलमीन से मालामाल फरमाए। अब मैं चाहूंगा कि हमारे अजीज हजरत अल्लामा अब्दुल कय्यूम मिसबाही से दाखूली साहब तशरीफ लाए और नातों का तबस्सुम करें।